लाल सैनी बांदीगी आपको कंप्यूटर के और लैपटॉप के कुछ बीप कोड के बारे में बताने जा रहा हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये देखो कंप्यूटर में कुछ बीप कोड आते हैं जो मैंने आपको कुछ लिख के बता रखे हैं। ऑल टाइप बीप कोड ऑन लैपटॉप एंड मदरबोर्ड कंप्यूटर। ठीक है, लैपटॉप क्यों बीप कर रहा है और चालू नहीं हो रहा है। यदि बीप कोड मदरबोर्ड में किसी समस्या की ओर इशारा करता है तो आपको मदरबोर्ड को बदलने की आवश्यकता हो सकती है। यदि कोड एक दोषपूर्ण घटक को इंगित करता है, मतलब कोड है जो कोई दोषपूर्ण कंपोनेंट को या फिर पेरिफेरल डिवाइस को इंगित करता है, ठीक है, लेकिन घटक काम कर रहा है तो मदरबोर्ड पर एक दोष गलत बीप कोड का कारण हो सकता है। ओके, कंप्यूटर पर क्या होता है, कभी 3 आते हैं, कभी 4 आते हैं, कभी 5 आते हैं, 6 आते हैं, 8 आते हैं, 10 बीप कोड आते हैं। तो जैसे कंप्यूटर पर 3 बीप कोड कैसे ठीक करें। ठीक है, कंप्यूटर शुरू होते ही 3 छोटे बीप करता है। अतिरिक्त मेमोरी निकालें, जो भी एक्सटर्नल को मेमोरी लगा रखे हैं, जैसे रैम होती है, हार्ड डिस्क होती है, ठीक है, मेमोरी कार्ड होता है। निकालें, कंप्यूटर खोले और मेमोरी को रीसेट करें, मतलब दोबारा से उसको सेट करें मेमोरी को। कंप्यूटर को रिबूट करो, वापस स्टार्ट करो, ठीक है। स्मृति स्थान सेव करें, मतलब जहाँ पे वो सिस्टम लगा हुआ है, जैसे रैम, मेमोरी या फिर जो भी वो लगा है सिस्टम अपना, उसको वहाँ से साफ़ करो, गंदगी होती है उसको साफ़ करो। एक अलग कंप्यूटर से का ज्ञात कार्यशील मेमोरी का प्रयास करें, मतलब जहाँ से कोई दूसरा कंप्यूटर है उसमें कोई चालू जैसे मेमोरी है, रैम है, तो उसको उसमें लगा के देखें और आपका सिस्टम चालू हो जाएगा। ओके, फिर आ जाता है लैपटॉप पर 5 बार बीप क्यों हो रहा है। लैपटॉप 5 बार बीप क्यों कर रहा है। 5 बीप आमतौर पर इसका मतलब है कि रियल टाइम क्लॉक पावर खुलता है, जिसका अर्थ है कि आपकी नोटबुक में सीएम सेल होता है, सीमो सेल बैटरी की समस्या है। सीमोस बैटरी कंप्यूटर और नोटबुक के अंदर स्थित होती है, मतलब कंप्यूटर में होती है, डेस्कटॉप में होती है, लैपटॉप में होती है, जो भी होती है सब में होती है सीमोस बैटरी। और रियल टाइम क्लॉक आरटीसी के बारे में जानकारी संग्रहित करती है। जो सीमोस है जो क्लॉक की जानकारी को भी संग्रहित करती है। ठीक है, क्या जाता है कंप्यूटर स्टार्टअप पर 5 बीप कैसे ठीक करें। कंप्यूटर होता है जो स्टार्टिंग के समय में 5 बीप आ रहे हैं, उसको कैसे ठीक करें। ठीक है, 5 छोटे बीप का मतलब है कि एक प्रोसेसर त्रुटि हुई है, प्रोसेसर में कोई त्रुटि हुई है। एक क्षतिग्रस्त विस्तार कार्ड, सीपीयू या मदरबोर्ड इस AMI बीप कोड का संकेत दे सकता है। ठीक है, जैसे सीपीयू भी खराब हो सकता है, मदरबोर्ड भी खराब हो सकता है, उसका ये संकेत देता है बीप कोड। सीपीयू को रीसेट करें फिर शुरू करें। यदि वह काम नहीं करता है तो किसी भी विस्तार कार्ड को रीसेट करने का प्रयास करें। पहले सीपीयू को रीसेट करके देखो, अगर फिर भी वो काम नहीं करता है तो फिर कोई और चीज़ को रीसेट करके देखो। पीसी पर 3 बीप का क्या मतलब है। ठीक है, सिस्टम की याददाश्त मतलब मेमोरी 3 बीप को 1 विराम के बाद दोहराते हैं, और जब आप अपने कंप्यूटर को चालू करते हैं तो सिस्टम मेमोरी के साथ एक समस्या का संकेत मिलता है। 3 बीप जो बजाते हैं और फिर कंप्यूटर के सफलतापूर्वक शुरू होने पर रुक जाते हैं। इसका मतलब है कि बायोस को पुनः स्थापित किया, इसका बायोस किया जाना चाहिए। ठीक है, कंप्यूटर 3 बार बीप क्यों करता है। आप अपने इंटेल डेस्कटॉप बोर्ड को चालू करके करते हैं और यह लगातार 3 बार बीप 3 सेकेंड की बीप करता है। आप ये बीप क्यों सुन रहे हो, इसका मतलब है कि एक स्मृति समस्या। ठीक है, एक स्मृति समस्या जो भी इसमें लगे होते हैं पेरिफेरल डिवाइस, रैम वगैरह, उनकी समस्या होती है। ये देखो रिप्रेजेंटिंग बीप, ठीक है, क्या है, मेमोरी कार्ड होता है, मेमोरी एरर बैड और इमीडिएटली स्केल में रैम। ठीक है,
एक लॉन्ग 3 शॉर्ट बीप में बैड वीडियो रैम और वीडियो कार्ड नॉट प्रेजेंट, ठीक है। हाई फ्रिक्वेंसी बीप में ओवर हीटेड CPU चेक फैन को चेक करने में CPU ज़्यादा गर्म हो रहा है। रिप्रेजेंटिंग हाई लो बीपिंग CPU इंप्रूवली सेटेड और डिफेक्टिव CPU, ठीक है। कंप्यूटर चालू होने पर बीप का क्या मतलब है? कंप्यूटर चालू होने पर बीप का क्या मतलब है? बार बार बीप मेमोरी त्रुटि खराब या गलत तरीके से बैठी हुई रैम, ठीक है। के कारण बार बार बीप मेमोरी में त्रुटि, अगर मेमोरी है उसमें तो उसकी खराबी से खराब या गलत तरीके से रैम को सही से सेट नहीं किया गया है। एक लंबा 3 छोटा खराब वीडियो रैम या वीडियो कार्ड मौजूदगी नहीं है, जैसे ग्राफिक कार्ड होता है उसके कारण भी होता है, ठीक है। हाई फ्रिक्वेंसी बीप ज़्यादा गर्म CPU प्रशंसनीय की जांच करें। CPU की जांच का मतलब बीप CPU दौराना गलत तरीके से बैठा है दोस्तों CPU, ठीक है। कंप्यूटर में 3 छोटी बीप कैसे ठीक करें? अपने PC को वापस चालू करने के बाद और आप अभी भी उन 3 बीपिंग ध्वनियों को फिर से सुनते हैं तो आप M6 में काले अवशेष हो सकते हैं जिन्हें साफ करने की आवश्यकता होती है तो रैम हटा दें। आपके में इधर इसको रैम करना है और रैम स्लोप, रैम स्लोट में क्या हो जाता है, गंदगी रह जाती है ना, ठीक है। कंप्यूटर पर 4 शॉर्ट बीप का क्या मतलब है? और शॉर्ट बीप्स यह बीप कोड मदरबोर्ड टाइम क्लॉक IC के साथ किसी समस्या का संकेत देता है। तो थैंक यू दोस्तों मेरे वीडियो देखने के लिए। आप वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमें भी मोटिवेशन होता रहे और हम आपके लिए ऐसे ही दिलचस्पी वाले वीडियो बनाते रहे।